हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब आप लोग। आई होप सब बहुत बढ़िया होंगे, बहुत मस्त होंगे। सो फ्रेंड, मैं हूं रोशन, आप लोगों का फ्रेंड, और हमारे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड, टाइटल तो आज का आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि आज क्या करने वाले हैं हम। एक्चुअली आज हम फीड करने वाले हैं अपने फिशेस को नॉन वेज, मतलब चिकन के कुछ पीसेस फीड करने वाले हैं। हमारे पास एक मॉन्स्टर टैंक है 3 फीट का, जिसमें कि कुछ छोटे साइज के मॉन्स्टर फिशेस हैं, और एक हमारे पास बहुत बड़ा मॉन्स्टर है जो कि 1 से 1.5 फुट है, मिस्टर पैकू। तो उनको हम फीड करने वाले हैं चिकन के पीसेस, और मैं रेगुलरली करता हूँ उनको, और कितने टाइम पे कितना करना चाहिए ये सब मैं टिप भी आपको लास्ट में वीडियो में दूंगा। बताऊंगा कि कितने कितने अमाउंट में और कितना टाइम में फीड करना चाहिए नॉन वेज अपने फिशेस को, और उस पर ग्रोथ पे कितना असर पड़ता है वो भी बताऊंगा। तो ये फाइनल टिप मैं आपको लास्ट में दूंगा वीडियो के। पर फ्रेंड, अभी क्या करते हैं, अभी एक बार चलते हैं टैंक में। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ चिकन फीड करते हुए अपने फिशेस को। तो चलते हैं एक बार टैंक पे। पर फ्रेंड, उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फ्रेंड, चलते हैं एक बार चिकन फीड करते हैं अपने फिशेस को, देखते हैं टैंक में। सो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने कुछ चिकन के पीसेस प्रिपेयर किए हैं। ये एक्चुअली मैंने कैसे प्रिपेयर किए हैं, देखिए पहले तो आप बोन्स इसमें से निकाल दीजिए, चिकन के पीसेस में से प्योर चिकन होना चाहिए। और उसके बाद ना आप बॉइल्ड वाटर में इसको 5 मिनट्स रख दो। एक्चुअली क्या होता है कि आप बॉइल्ड करोगे ना, अगर इसको रख के मतलब पूरा प्रॉपरली बॉइल करोगे तो न्यूट्रिएंट्स वगैरह थोड़े से ना इस पर कम हो जाते हैं। तो थोड़ा सा ना इनको फिर लाइव फीड वाला फील भी नहीं आएगा फिशेज़ को। तो थोड़ा सा आप इसको कच्चा रहने दें। तो इससे क्या होता है ना, थोड़ा सा इजी भी रहता है आपको फीड करते समय। आपको इसको कटिंग वटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप इसको फिंगर से ही ना अलग कर सकते हो। सॉफ्ट हो जाता है काफ़ी ये देखिए मैं करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए ऐसे करके आप फिंगर से ना इसको अलग अलग कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर फिशेज़। आप इसको ना जितना छोटा करना चाहिए उतना छोटा करके आप फीड कर सकते हैं। बड़े अगर फ़िश को कर रहे हैं तो आप बड़ा रहने दें, अगर छोटी फ़िश को कर रहे हैं तो थोड़ा आपको उससे फिंगर से आपको अलग करके देना पड़ेगा। तो अभी फीड करते हैं इसको और देखते हैं कैसे खाती है हमारी फ़िशेज़। चलिए देखते हैं। सो फ्रेंड्स, एंजॉय द वीडियो गाइस।
फ्रेंड देखिए नॉन वेज में ना हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बट मैं क्या खिलाता हूँ मैं वो बताता हूँ आप लोगों को। मैं चिकन के पीसेस खिलाता हूँ जो मैंने अभी खिला के दिखाया था आप लोगों को, और उसके अलावा मैं चिकन का लीवर खिलाता हूँ और गोट का लीवर। पर ये दोनों जो लीवर हैं इनको ना मैं बॉईल नहीं करता हूँ, बस एक हल्का सा गर्म पानी से धो के मैं पीसेस करके दे देता हूँ इनको। और इसके अलावा देखिए एग भी खिला सकते हो। अब एग में ना आप यॉक मत खिलाइए, बीच वाला जो येलो पार्ट होता है वो मत खिलाइए, सिर्फ वाइट पार्ट को आप पीस करके दे सकते हैं। येलो पार्ट डालोगे वो खा नहीं पाएगी, आपका पानी गंदा हो जाएगा और बहुत स्मेल आती है उसके बाद। तो ये चीज़ है। देखिए बहुत लोगों के घर पे अलाउड नहीं होगा नॉनवेज, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उनको एग खिला सकते हैं। और एग भी अलाउड नहीं है तो आप श्रिम्प्स वगैरह, और ठीक है, और उसके अलावा ब्लड वॉर्म्स वगैरह खिला सकते हैं लाइव फीड में। तो ये चीज़ है। और उसके अलावा देखिए मेरे घर पे वैसे बीफ अलाउड नहीं है, अगर आप खिला सकते हैं तो ठीक है। तो बीफ का जो लीवर होता है वो सबसे बेस्ट होता है फ़िश को, प्रोटीन बहुत प्रोटीन रिच होता है वो, तो वो आप खिला सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं फ्रेंड। अगर आप इसके अलावा आपको और भी कुछ पूछना है, मतलब नॉन वेज में आप क्या क्या खिला सकते हैं और कितना खिलाना है, देखिए ज़्यादा नहीं खिलाना इनको, ठीक है। आपने ना चेंज करते रहना हर एक एक दो दो दिन बाद। देखो रेगुलर तो आपको पैलेट पे रखना है इनको, पैलेट्स खिलाने हैं, बट आपको क्या है कि एक एक दो दो दिन में आपको ये चेंज करने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने कभी एग दे दिया, कभी लीवर दे दिया, कभी चिकन दे दिया, दो दो तीन तीन के बार गैप में आप इनको खिलाना चाहिए। अच्छी ग्रोथ होती है उनकी, बहुत फास्ट ग्रोथ होती है। और सो यही है फ्रेंड्स। अगर आपको इसके अलावा और भी कुछ पूछना है नॉन वेज फूड में आ रहे हैं और फीडिंग के बारे में या फ्रीक्वेंसी के बारे में, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इसके अलावा कुछ सजेशन देना चाहते हैं आप वीडियो के टॉपिक के रिगार्डिंग, तो वो भी आप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही था आज का वीडियो, मैंने दिखाया आप लोगों को। कैसा लगा वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर एंड हैप्पी फिश कीपिंग।